शी यार रुको। गाइस सिड जैसा इंसान आय हाय हाय ए हाय अरे बैन मारो चैनल से ड्रोन को देखो कैसे कौवे जैसा बगुआ बना हुआ है। जिंदा वो सुपर चैट वापस ना आई चैनल से बैन मारूंगा। अरे जिंदा पकड़ना है जिंदा। शी छी माय गॉड रुको। सिड जैसा इंसान आय हाय बेचारा अल्ट्रॉन। अरे बैन मारो चैनल से बैन मारो। सिड चैनल से बैन मार दूंगा। जिंदा पकड़ना है जिंदा। वो सुपर चैट वापस ना आई चैनल से बैन मारूंगा। अरे जिंदा पकड़ना है जिंदा। मैं शक्ल देख रही हूँ अब स्नीज आ रही है अब। Guys, his performance deserves this. छी यार मावी व्हाट द हेल। जी मैंने फोटो भेजी थी देखा था आपने ग्रुप में मावी की। बहुत अच्छा था। क्लियर उसके मतलब चीख गई है उसके ऊपर क्लियर कितना शो हुआ। यार मुंह के अंदर भी चली गई है थोड़ी सी तो। ये क्या भेजा है मावी का। वापस ना आई। मत देखो यार छी। बिचौलिया काशी स्लो मो में देख रहे हैं। अरे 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 भाई वो तो उड़ती उड़ती गई। हाँ भाई मावी सो डोटी यार। अब शक्ल देखो ना मावी की हाँ। शक्ल तो देखना भी चीख मारते हो। ये अल्ट्रॉन पहले इतने प्यार से बैठा हुआ था फिर अल्ट्रॉन ने देखा अल्ट्रॉन का मुंह खुला था भाई बंद हो गया थी। गिर ना जाओ। देखो कितनी खुशी से बिठा रहा है जैसे कोई लड़की हो। ओ भाई ये क्या देख लिया भाई। मेरे गाल दुख रहे हैं देखकर। मेरी हंसी की बात हो रही है। कैसे देख रहा है देखो देखो दोनों देख कैसे रहे एक दूसरे को। ये देख कर रहा है मावी स्प्रे कर रहा है डायरेक्ट। और उसके बाद उसको जाने भी नहीं दे रहा। इतना परफेक्ट स्प्रे था यार। आपने देखा उसको साफ भी नहीं करने दे रहा पकड़ के बैठ गया। भाई मेरे गाल दुख रहे ये देख के। हाँ थोड़ा स्क्रीन शेयर और ओबीएस दोनों चल रहे। शी यार कैसा इंट्रो है। घुस के मार क्या कर रहा है। अल्ट्रॉन घुस के मार। अरे भाई मार दिया घुस के मार दिया। हाय हाय पेल दिया। शी रे जोर से पेल दे। गंदा मावी। गाइस प्लीज हेडफोन पहन लीजिए। जोर से पेल दे। ये क्या है अल्ट्रॉन। तेरा होली व्लॉग ठीक है इसके बाद। व्हाट हैपेंड। अल्ट्रॉन मत करो मत करो। अरे कर लेना माइक ऑफ करके। माइक ऑफ करके या ओ सॉरी क्या हटा क्या हटा के चलो हटा दिया भाई चलो। भाई कूद गया। हाय हाय छी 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 आंखें देखो नीयत में खोट साफ नजर आता है हवस से भरी हुई। ये ऐसी हरकत स्क्रिम्स पे करेंगे तो क्या स्क्रिम्स खेलेंगे बताओ खुद ही बताओ। This is a Mafia, this is Santre. याद करनी दे बेचारा माफिया। वाह क्या सीन है। रे Once more. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। नायक नहीं खलनायक हूँ मैं सारा भी बनने के लिए। हाय वो भी देख रहे हैं कि हाँ भाई मार ले। कति बट कह रहा है मैं नहीं खेल रहा।